अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तुम वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। जनाब 5 बकरियां और एक ब्रीडर की वीडियो लैके हाजिर हुए हैं। माशाल्लाह बकरियां फुल साइज बकरियां ने, माशाल्लाह बड़ियां कमाल दियां गबना। और जनाब रेट की गल की जाए तो जनाब 4-4 5-5 महीने दी पट्ठा लवण जाओ ना जनाब, इस रेट तो नहीं लभदियां जिस रेट मैं तुहानू जनाब गबना फुल साइज बकरियां दे रही हाँ। बाकी पहले नंबर तो माशाल्लाह ब्रीडर चेक करो, बड़ा ही कमाल दा बकरा है जनाब, कमाल दा मुंह 2 दंद असल खट्टा मक्खी जिन्हें रंग है माशाल्लाह, डबल पौना दा जनाब, डबल हड्डी दा बकरा जिन्हों आखते हैं। ये जनाब इसका कलर चेक करो। बाकी नकौड़े की गल की जाए तो बिल्कुल जनाब तोते फेस है जे, बिल्कुल तोते नकौड़े च, लंबे कन्ना, चिट्टी अख और निक्के निक्के जनाब माशाल्लाह सिंगा च मुंह जनाब, ताज़ा 2 दंद की गारंटी है मेरा भाई। बाकी माशाल्लाह 2 दंद पाट के भी तसली ना चेक करा दे। बाकी माशाल्लाह बकरा 2 दंद है, ये चेक कर लो, बड़ा एक कमाल दा माशाल्लाह ब्रीडर है जनाब पहले नंबर से। और दूसरे नंबर जनाब बकरियां माशाल्लाह चेक करो, हकीकत है फुल साइज बकरियां ने वड़ियां और नस्ली बकरियां गबना हुई हुई जनाब, क्रॉस हुई हुई। और रेट जनाब बिल्कुल ही मुनासिब, ये चेक करो लंबाई जनाब, बड़ी लंबाई बेहतरीन, पहला सुआ सुई हुई नकौड़ा माशाल्लाह बड़ा प्यारा जनाब। अलग अलग ज़्यादा रेट घाट रेट लाट होंदा रहा, लेकिन बाकी बिल्कुल मुनासिब रेट मुँह जनाब 6-6 दंद, सिर्फ 3 तो 4 महीने इन्हों की जनाब साम करो, 3 तो 4 महीने अल्लाह के हुक्म नाल डबल प्रॉफिट जनाब तुम सेल कर सकते हैं। ये 1.5-2 महीने की क्रॉस है, वाइट मक्खी जिन्नी चिट्टी मक्खी जिन्नी जिन्हों आखते हैं जनाब, बहुत प्यारी पाठ है माशाल्लाह। पहला सूआ जनाब ये भी सूई हुई है माशाल्लाह, ये चेक करो। बाकी हकीकत है इन्होंने सिर्फ 3 तो 4 महीने मेहनत करो अल्लाह के हुक्म नाल, हर बकरी अल्लाह के हुक्म नाल यानी कि 2 हिस्से यानी कि रेट बता जासी अल्लाह के हुक्म नाल। फर्क कितना तुम 35,000 की लै रहे हैं ना, अल्लाह के हुक्म नाल 60 65 70,000 दी 80,000 दी इस तरह की जनाब बकरियां तुहानू नहीं लभदियां 2-2 बच्चों वालियां। ये 3 नंबर ते लंबाई यदि चेक कर लो, बेहतरीन लंबाई, खट्टी मिठी जिन्नी जनाब, ये भी चिट्टे ताल दी बेहतरीन माशाल्लाह। नकौड़ा फेस भी बड़ा प्यारा, जालर भी चंगी, लंबे तो चौड़े कन्ने च, अच्छी फार्मिंग करनी है जनाब, अच्छा मुनासिब रेट, अच्छी फार्मिंग तुम कर सकते हैं माशाल्लाह। ये मुँह पट के तसली नाल चेक करा दे मैं भाइयों। ये 3रे नंबर वाली माशाल्लाह, एक मैं तो वधिया लंबे थना चंगे माशाल्लाह, सूए जनाब पहले सूए सूइयां पहले जनाब तुम शौक करना तो इस तरह दी बकरियां पालो अल्लाह के हुक्म नाल, प्रॉफिट भी डबल और जनाब तुम काफ़ी कुछ सीखण भी मिल सी। ये जनाब खट्टा रंग, लंबे थना, चिट्टी अखा, बैक चपटे सिंग, बाकी ये भी पहला सूआ सूई हुई है जनाब, ये चेक कर लो माशाल्लाह, बड़ी प्यारी बकरी है जनाब। ये आ गई 4 नंबर ते, मैं शॉर्ट टाइम में तुम सारे चेक करा रही हैं। 5वें और आखिरी नंबर ते बकरी का काद चेक करो मेरा भाई, कलर क्वालिटी चेक करो, इंशाल्लाह साम करो, क्योंकि ये हट बकरियां ज़्यादा खुराक लगी हुई कोई नहीं होती जनाब। अगर तुम 5-7 बकरियां पाल लें इंशाल्लाह शौक ना पालो, डबल प्रॉफिट करने वाली है। नकौड़े चेक करो, लंबे चौड़े कन्ने च माशाल्लाह, नकौड़े भी बड़े प्यारे। बाकी लवियाँ जनाब 75,000 तो बकरियां लागी सी ब्रीडर 75,000 और 36,000 जनाब तो बकरियां लागी सी सिर्फ 36,000 दियाँ। नंबर से रब्ता कर लो मेरा भाई, अल्लाह हाफिज़।